ओम शांति। वीसीडी नंबर 3670, नाइट क्लास 21 नवंबर 1968, क्लैरिफिकेशन डेट 13 जुलाई 2021। रात्रि क्लास चल रहा था 21 नवंबर 1968। The night class dated 21st November 1968 was going on. पहले पेज के मध्य में बात चल रही थी हीरो एंड हीरोइन की। We were discussing the topic of hero and heroine in the middle of the first page. हीरो एंड हीरोइन यथा माँ बाप तथा बच्चे। As are the hero and heroine, the mother and the father, so will be the children. अच्छा, हीरो हीरोइन के माँ बाप कौन हुए? अच्छा, who are the mother and the father of the hero and the heroine? किससे जन्म लिया? From whom are they born? माँ और बाप दोनों। From both the mother and the father. ब्रह्मा सरस्वती की रेवरी में पहले ब्राह्मण बन के पले या नहीं पले? Were they sustained in the form of the Brahmins earlier under the sustenance of Brahma and Saraswati or not? तो यथा माँ बाप तथा बच्चे। So, as are the mother and the father, so will be the children. वो माँ बाप भी लक्ष्मी नारायण का टाइटल लेते हैं। That mother and the father also take the title of Lakshmi and Narayan. तुम भी हीरो हीरोइन, तुम राज्य पाते हो और फिर घुमाते हो। You, the hero and the heroine, receive the kingdom and then you lose it. बेहद का राज्य पाते हो। You receive the unlimited kingdom. तो हीरे अक्षर निकलाई है हीरे जैसा जन्म। So, the word diamond has emerged only from the diamond-like birth. और ऐसा हीरों जैसा हीरे जैसा जन्म तो महावीरों का ही होता है ना? And only the Mahavirs, the bravest, have such diamond-like birth, don't they? कि महारथियों घोड़े सवार प्यादों का होता है। और do the Maharathis, the great warriors, the horse riders, the foot soldiers have it? ये है महारथी। This one is a Maharathi. और ये हीरे जैसा जन्म महावीर। And this Mahavir has a diamond-like birth. ये नहीं है। He isn't Mahavir. कौन नहीं है महावीर? Who isn't Mahavir? ब्रह्मा बाबा। ब्रह्मा बाबा। ये है तुम्हारा हीरे जैसा जन्म। This is your diamond-like birth. क्यों? Why? क्योंकि तुमको सुप्रीम सोल बाप आकर के पढ़ाते हैं। It is because the Supreme Soul Father comes and teaches you.
और तुम ईश्वरीय संतान हो। एंड यू आर द ईश्वरीय चिल्ड्रन। पीछे देवी संतान बनेंगे। लेटर यू विल बिकम द डिवाइन चिल्ड्रन। ये क्या बात हुई? What is this? है? ईश्वरीय संतान हो अभी पुरुषोत्तम संगम युग में, बाद में दैवी संतान बनेंगे। Now in the पुरुषोत्तम conference age, you are the ईश्वरीय children. Later you will become the divine children. है? सतयुग में अगले जन्म में जाके देवताओं की संतान बनेंगे या नहीं बनेंगे? Will you become the children of the deities after going in the next birth, the golden age or not? Student, you will. तो हीरे जैसा जन्म अभी हो ना। So it is the diamond-like birth now, isn't it? क्योंकि इस पुरुषोत्तम संगम युग के समय में जीत पहनने के लिए युद्ध चालू है। It is because the fight is going on in order to become victorious at this time of the Purushottam confluence age. माया से युद्ध है ना तुम बच्चों की? You children fight against Maya, don't you? और माया तो अनेक रूपों में आती है। And Maya comes in front of you in many forms. माया रावण भी कहा जाता है। It is also said माया रावण। मेल के रूप में भी तो फीमेल के रूप में भी। She comes in the form of a male as well as a female. तो ये सभी ज्ञान है, समझने की बातें हैं। So, all this is knowledge, the concepts to understand. जो बातें बुद्धि में होनी चाहिए। You should have these concepts in the intellect. और हर एक की बुद्धि में होनी चाहिए। And each and every one should have it in their intellect. और ये बात का भी ज्ञान है कि हम तो अभी वापस जाना है। And you also have the knowledge that now we have to go back home. हम आत्माओं को वापस जाना है। We souls have to go back. और इस दुनिया में जो भी ये देह के संबंध हैं, ये तो कलयुगी संबंध हैं। And all the relationships of the body in this world are certainly the relationships of the Iron Age. वो कलयुगी संबंध तो सभी मिट जाने हैं ना बच्ची। All those relationships of the Iron Age are certainly going to end. Aren't they, daughter? अभी क्या करना है? So, what should you do now? अभी तो कलयुगी संबंध मिटाए करके सतयुगी संबंध बना ले। Now, you have to end the relationships of the Iron Age and form the relationships of the Golden Age. सतयुगी संबंध देवी देवताओं के। The deities have the relationships of the golden age. और ये तो है पुरुषार्थ का संगम युग। Now this confluence age is to make पुरुषार्थ। संगम है। It is the confluence.
दिव्य पाठ बजाने वाली आत्माओं का भी संगम, तो दैत्यों का भी संगम। It is the confluence of the souls playing the divine part as well as the confluence of the demons. अब ये संगम है किसके लिए? Now, for whom is this confluence age? उनके लिए है कि वो जो कलयुगी बंधन कहेंगे, दुखदाई बंधन है ना? It is for those who say that it is the bondage of the iron age. There are sorrowful bondages, aren't there? वो बंधन टूटे और सतयुगी संबंध में जाए? Those bondages should break and we should form the relationships of the golden age. तो सतयुगी संबंध में जाने के लिए इसलिए क्या याद करना पड़े? So, who should we remember in order to form the relationships of the golden age? बाप को याद करो, घर को याद करो, सुखदाम को याद करो। Remember the father, the home and the abode of happiness. तो ये बाप, घर और सुखदाम जब याद आते हैं ना बच्चे, तब तो बहुत खुशी होती है। So, children, when you remember this father, the home and the abode of happiness, you feel very happy, don't you? क्योंकि ये बुद्धि में ज्ञान है। It is because you have the knowledge in your intellect. ये जो सन्यासी है ना, सन्यासी का अर्थ ही है संपूर्ण न्यासी, संपूर्ण त्यागी। This sannyasi, the very meaning of a sannyasi is the one who renounces everything. Sampurna nyasi, a complete tyagi. The one who renounces. किसे के त्यागी? What do they renounce? देह के संबंधों का त्याग करते हैं। They renounce the bodily relationships. देह से त्याग कर देते हैं, मन बुद्धि से तो याद आते हैं ना? They renounce them through the body. But they do remember them through the mind and intellect, don't they? तो वो जो सन्यासी, वो मुक्ति भी चाहते हैं। So, those sannyasis want liberation. शांति धाम में जाने के लिए मुक्ति चाहते हैं। घर जाने के लिए दे वॉन्ट लिबरेशन टू गो टू द अबोड ऑफ पीस द होम। ये इतना हठ योग उल्टा पलटा होके आसन लगाना, श्वास रोकना, फिर इधर उधर धक्का खाना, तीर्थों में टबाकों में, ये बहुत करते हैं। So, all these hatha yoga, performing yogic postures, standing upside down, holding the breath, then suffering blows here and there in the pilgrimage places, they do this a lot. और जो कोई भी नहीं कर सकते हैं, वो भी जाएंगे तो सब अभी। And all those who can't do that will certainly go to the home now. मुक्ति धाम कहो, आत्मलोक कहो, जाएंगे। Call it the abode of liberation.
or the abode of souls. They will go there. ये जो नॉलेज तुमको मिल रही है ना, सो द नॉलेज दैट यू आर रिसीविंग है अभी तुमको मिल रही है, आगे चल के ये सन्यासी वगैरह भी ये तुम्हारे से नॉलेज लेंगे. नाउ यू आर रिसीविंग इट, लेटर दीज सन्यासीज एक्सेट्रा विल ऑल्सो टेक द नॉलेज फ्रॉम यू. भक्ति मार्ग में तुमने इनको गुरु बनाया, अब ये तुमको गुरु बन के चलेंगे. यू मेड देम योर गुरु इन द पाथ ऑफ भक्ति एंड नाउ दे विल फॉलो यू कंसिडरिंग यू एज अ गुरु. क्योंकि ये तुम्हारे लिए है बहुत सहज नॉलेज. इट इज बिकॉज दिस नॉलेज इज वेरी इजी फॉर यू. उनके लिए तो हठ योग है. देयर इज हठ योग फॉर देम. प्राणायाम करो, श्वास प्रश्वास साधो. डू प्राणायाम, होल्ड द ब्रीदिंग. उनकी कोई नॉलेज थोड़े ही है. दे डोंट हैव एनी नॉलेज. नॉलेज तो ये है, ये ज्ञान है. दिस इज सर्टेनली द नॉलेज. और उनको फिर बाद में मालूम पड़ेगा कि ये ज्ञान तो ईश्वर में है. एंड लेटर दे विल कम टू नो दैट गॉड हैज दिस नॉलेज. एक ईश्वर के सिवाय और कोई ये ज्ञान दे ही नहीं सकता. नो वन एक्सेप्ट द वन गॉड कैन गिव दिस नॉलेज. ईश्वर किसे कहे? Who will be called God? ईश्वर. ईश माना शासन करना, वर माना श्रेष्ठ. ईश means to rule and वर means elevated. जो दुनिया में श्रेष्ठ ते श्रेष्ठ शासन करने वाला है उसको कहा है ईश्वर. The one who rules in a most elevated way in the world is called Ishwar. क्योंकि वो ही ज्ञान का सागर है. It is because he himself is the ocean of knowledge. तो वो उससे ये ज्ञान लिया है. ये ब्रह्मा कुमार कुमारियों ने भी. Even these Brahma Kumar Kumaris have taken the knowledge from him. तुम बच्चों की बुद्धि में बेहद का बाप है, बेहद की नॉलेज है. There is the unlimited father and the unlimited knowledge in the intellect of you children. तो ये तो छोटेपन में भी कोई बच्चा हो छोटा. Even in childhood, if there is a small. क्योंकि आजकल तो सब गुरु करते हैं, छोटे बच्चे भी. It is because everyone makes guru nowadays. Even small children do. छोटेपन में गुरु कर देते हैं. They make guru in their childhood. कर देते हैं. They make them. अभी छोटेपन से गुरु करने का रिवाज कहाँ से आया? Now, where did the tradition of making gurus ever since the childhood come from? है? कहाँ से आया? Where did it come from? कैसे आया? How did it come? यहाँ से आया ये तो बता देते हैं, फिर कैसे आया? You do reply that it came from here. Then, how did it come from? अरे इन ब्रह्मा कुमार कुमारियों को जो बेसिक नॉलेज में चल रहे हैं छोटे बच्चे कहेंगे या क्या कहेंगे? अरे
Will these Brahma Kumar Kumaris who are following the basic knowledge be called the small children, or what will be they called? छोटे बच्चे कहेंगे ना. They will be called the small children, won't they? Yes. तो ये छोटेपन से ही गुरु करने का रिवाज यहाँ से आता है. So, the tradition of making gurus ever since the childhood comes from here. है? जब ईश्वर को पहचानेंगे तो उसे गुरु मानेंगे या नहीं? और गुरु या सदगुरु साकार होता है या निराकार होता है? When you recognize God, will you consider him to be a guru or not? And is guru or the sadguru corporeal or incorporeal? साकार होता है? He is corporeal. तो ये पुरुषोत्तम संगम युग से रिवाज आया. So the tradition came from this पुरुषोत्तम conference age. बाकी वास्तव में तो असल में तो वानप्रस्थ में गुरु करना चाहिए. As for the rest, you have to make guru in vanprastha stage in reality. परंतु इस समय में सभी वानप्रस्थी हैं. But everyone is vanprasthi at this time. बाप ने बताया बिना सामने खड़ा है. The father has said, the destruction is standing ahead. इसलिए छोटेपन से ही समझाया जाता है. This is why it is explained from the childhood itself. क्या? What? शिव बाबा को याद करो. Remember शिव बाबा. तो शिव बाबा को याद करो तो तुम स्वर्ग के मालिक बनेंगे. Remember शिव बाबा, then you will become the masters of heaven. तो गोया इस नरक से निकल जाएंगे. Then it is as if you will come out from this hell. तो कलयुग से उनका बुद्धि योग तोड़ा है. So, they have been made to break the connection of their intellect from the Iron Age. छोटों से भी तोड़ा है. Even small children are made to break it. क्योंकि जाने का है नई दुनिया में. It is because you have to go to the new world. नहीं तो छोटे को कोई गुरु करने की दरकार नहीं होती है. Otherwise, there is no need for a small child to make a guru. नहीं. No. वो तो दरकार होती ही है 60 वर्ष की वानप्रस्थ अवस्था में. There is the need to make a guru at the age of 60 years, the vanprastha stage. और अभी बाप कहते हैं इस समय तो सबकी वानप्रस्थ अवस्था है. And now the father says, everyone has a vanprastha stage at this time. इसलिए पढ़ाई वाले भी जो होते हैं ना, उनको भी जितना हो सके उनके लिए भी ये पढ़ाई अच्छी है. This is why those who study as much as they can, this study is good for them as well. परंतु फिर भी कहेंगे वो दुनिया भी पढ़ाई थोड़ी जरूर चाहिए. But still, it will be said that the worldly study is definitely required a little. Kya? What? Chahiye ki nahi? It is required or not?
यस। उस दुनिया भी पढ़ाई से शरीर निर्वाह चलता है। यू सस्टेन द बॉडी थ्रू दैट वर्ल्डली स्टडी। है क्योंकि अगर सबको ये कहेंगे कि नहीं, बिकॉज इफ यू टेल दिस टू एवरीवन दैट नो, ये ईश्वरीय पढ़ाई ही पढ़ो, स्टडी ओनली दिस ईश्वरीय नॉलेज, यहाँ आकर के पढ़ो, रहो और बाप के पास ये ईश्वरीय पढ़ाई पढ़ो। कम हियर एंड स्टडी इट, स्टडी दिस ईश्वरीय नॉलेज स्टेइंग विद द फादर। और यही ईश्वरीय सर्विस करो। एंड डू दिस वेरी ईश्वरीय सर्विस। फिर तो कितने बेसिक में चलने वाले बच्चा बुद्धि ब्रह्मा कुमार कुमारी हैं, इनके रखने के लिए तो बहुत बड़ा मकान चाहिए। देन देर आर सो मेनी ब्रह्म कुमार कुमारीज विद अ चाइल्ड लाइक इंटेलेक्ट फॉलोइंग द बेसिक नॉलेज, अ वेरी बिग बिल्डिंग इज नीडेड फॉर देम टू स्टे। इक्कीस ग्यारह 1968 की रात्रि क्लास का दूसरा पेज, दूसरी लाइन, सेकेंड पेज ऑफ द नाइट क्लास डेटेड 21 नवंबर 1968, सेकेंड लाइन। अभी देखो तुम बच्चे थोड़े रोज के लिए आते हो, 7 रोज के लिए आते हो। Now look, you children come for some days. You come for 7 days. कितनी भीड़ मच जाती है। There is so much of crowd. कहाँ आते हो? Where do you come? है? बट्टी में। For बट्टी? बच्चों को यहाँ वहाँ, द चिल्ड्रन हियर एंड देयर, यहाँ भी आकर के सोना पड़ते हैं, दे हैव टू कम एंड स्लीप इवन हियर, और सोने के लिए फिर उनको प्रबंध भी चाहिए, देन यू हैव टू मेक अरेंजमेंट्स फॉर देम टू स्लीप एज वेल। अरे सिर्फ क्लास करना हो तो सिर्फ बैठने में तो थोड़ी जगह चाहिए। अरे इफ यू हैव टू डू जस्ट द क्लास यू नीड लिटिल प्लेस टू सिट। एक हॉल में ढेर बैठ जाएंगे फिर सोने के लिए। मेनी कैन सिट इन अ हॉल एंड व्हाट अबाउट स्लीपिंग, फिर बड़ी जगह चाहिए, यू नीड अ बिग प्लेस। तो वो बड़ी जगह का प्रबंध हो तब सब खपे। सो इट इज ओनली व्हेन देयर इज एन अरेंजमेंट ऑफ अ बिग प्लेस दैट एवरीवन कैन फिट इन। और फिर स्नान पानी ये वगैरह वगैरह सब कुछ चाहिए ना। एंड देन फैसिलिटीज फॉर एवरीथिंग बेथिंग एक्सेट्रा आर रिक्वायर्ड aren't they? अब इतने ब्रह्मा कुमार कुमारियों को जो बेसिक ज्ञान में पढ़ाई पढ़ रहे हैं छोटे बच्चे के रूप में, बच्चा बुद्धि है ना। नाउ सो मेनी ब्रह्मा कुमार कुमारीज इन द फॉर्म ऑफ स्मॉल चिल्ड्रन हु आर स्टडिंग इन द बेसिक नॉलेज, दे आर दोस विद अ चाइल्ड लाइक इंटेलेक्ट aren't they? तो इन सबको अगर फ्रीडम दे रहे हैं कि यहाँ आकर के रहो, इफ यू गिव फ्रीडम टू ऑल ऑफ देम सेइंग कम एंड स्टे हियर, तब तो फिर बहुत जगह चाहिए, देन यू नीड अ लॉट ऑफ प्लेस। नहीं, नो, हाँ, यस,
तो जगह भी ऐसी बनी बनाई जाती है जैसे जैसे जरूरत पड़ती है। So, the place is made according to the requirement. Where? वो जगह कहाँ बनाई जाती है फिर? Where is that place made? हाँ? हाँ? अरे एडवांस वालों की तो फरुखाबाद में दो जगह मकान है, उनमें भट्टी होती है। अरे, those of the advanced knowledge have buildings at two places in Farukabad where the bhatti takes place. हाँ? और फिर जब बेसिक वाले भी आकर के इकट्ठे होने लगेंगे तो कहाँ जगह बनाई जाएगी? And when even those of the basic knowledge come and start gathering, where will space be made? माउंट आबू में। In Mount Abu. माउंट आबू के लिए तो बाबा ने बताया ना, क्या? बाबा has said about Mount Abu, hasn't he? What? क्लास भी करेंगे तो कहाँ करेंगे? पहाड़ को पीठ कुर्सी बना के बैठना पड़े। Even when you do the class, where will you do it? You will have to sit making the mountain your backrest. इधर भी पहाड़, उधर भी पहाड़। There will be a mountain here, there, as well as there. तो सामने बाबा बैठेंगे। So, बाबा will sit in the front. हाँ? अब पहाड़ों पर बैठ करके अब सामने वाले पहाड़ वाले भी सुनेंगे कि नहीं? And sitting on the mountains, and will even those sitting on the mountains in front of him listen to the murli or not? हाँ। Yes. तो क्या दो ही तीन पहाड़ियाँ होंगी? So, will there be only two, three mountains? माउंट आबू में तो बहुत पहाड़ियाँ हैं ना? हाँ। There are many mountains in Mount Abu, aren't there? Yes. तो फिर स्नान पानी की, खाने पीने की, सोने की सब जगह बना देंगे ना? So, arrangements for everything, including bathing, eating, drinking and sleeping will be made, won't they? नहीं बना देंगे? Won't they be made? Yes. तो जगह भी ऐसी बनाई जाती है जैसे जैसे जरूरत पड़ती है। So, the place is made according to the requirement. तैसे तैसे मकान बनाए जाते हैं। Buildings are built accordingly. इसलिए बाबा ने क्या बोल दिया? पहले ही मुरली में बोल दिया, ये सारा माउंट आबू खरीदना पड़े। This is why, what did Baba say? He has already said in the Murli, you will have to buy this entire Mount Abu. तो ये बात बच्चे समझ सकते हैं कि बहुत कुछ बनाना पड़ेगा। So, the children can understand that they will have to build a lot of things. Yeah. What? नहीं? No. हाँ? Yes. ये जो तोड़ना पहाड़ है ना, वो तोड़ना पहाड़ पे बहुत चौरस जगह है। There is this Mount Torna, isn't there? There is a lot of even space on Mount Torna. लंबी चौड़ी। Long and wide. तो वहाँ मकान बनेंगे कि नहीं बनेंगे? So, will houses be built there or not? है? नहीं बनेंगे? Won't they be built? बनेंगे। They will. अभी तो वहाँ सपाट जमीन पड़ी हुई है। Now, there is just flat land over there. तो ये बच्चे ये समझ सकते हैं। So, the children can understand it.
बच्चे वृद्धि को पाते रहेंगे और मकान बनते जाएंगे। The number of children will keep increasing and the houses will keep being built. इतना पैसा कहाँ से आएगा? Where will so much money come from? अरे देश विदेश में ब्रह्मा कुमार फैले हुए हैं कि नहीं? अरे आर द ब्रह्मा कुमार्स स्प्रेड इन द कंट्री एंड अब्रॉड और नॉट? विदेशों में ढेर सा पैसा कमा रहे हैं कि नहीं? आर दे अर्निंग अ लॉट ऑफ मनी इन द फॉरेन और नॉट? तो कहां से आएगा पैसा? सो वेयर विल द मनी कम फ्रॉम? आएगा ना? इट विल कम, वोंट इट? हां यस। तो जैसे जैसे परिवार बढ़ेगा वैसे वैसे मकान बनते जाएंगे, ये कायदा है। So, as the family increases, the houses will keep being built. This is the rule. नहीं? No. हा? Yes. देखो मिजोरम में हो जो सत्य सनातन धर्म का एक ही परिवार है, है? सैकड़ों उसमें रह रहे हैं कि नहीं उस परिवार में? Look, there is only one family of the true ancient religion in Mizoram. Are hundreds of people living in that family or not? इकट्ठे होके रहते हैं, खान पान सब एक जगह होता है, तो मकान का एक एक मकान में काम चलता है उनका। They live together. They eat and drink at one place. So, is only one house sufficient for them? अनेक मकान है, पूरा मोहल्ला है, बड़ा है ना? They have many houses. There is a whole big suburb, isn't there? Yes. तो बच्चे और बाप और उनको बच्चे, बच्चे बच्चे वृद्धि को पाते हैं। So, children, the father and their children, there are many children and the number of children keeps increasing. अरे बहू आई बच्चे की, फिर उन बच्चों के बच्चे हुए। अरे the son's wife came, then children are born to those children. तो वो तो एक घर में थोड़े ही रह सकते हैं। So, they certainly can't live in just one house. सनातन धर्म के बच्चे हैं तो ज्वाइंट फैमिली होगी, उनका एक ही मुखिया होगा जो राजा की तरह रहने वाला होगा, उसके डायरेक्शन पर सब चलेंगे, क्यों कोई डायरेक्शन से बाहर हो जाएगा? If they are the children of the ancient religion, will they have a joint family? Will they have only one master who lives like a king? Will everyone follow his directions or will someone disobey his directions? Huh? Huh? Student replies, yes. तो फिर एक घर की बात नहीं रहेगी, फिर अलग-अलग घर बनाना पड़ता है। Then there won't be the question of one house. You will have to make separate houses. पर सब इकट्ठे एक ही घर में नहीं रह सकते। Then everyone can't live together in just one house. और वहाँ तो इतना इतना होता ही नहीं है। And there aren't so many houses there at all. बाप है, बच्चा बड़ा हुआ, उनको महल है और बना के देते हैं। That is the father. The child grows up. He builds a palace and gives it to him. क्योंकि जमीन तो बहुत मिलती है ना? It is because you get a lot of land, don't they? माउंट आबू में भी मिलेगी और माउंट आबू के आसपास तराई में, हाँ? मिलेगी कि नहीं? हाँ।
You will get it in Mount Abu and also in the low-lying land near Mount Abu. You will get land there or not? Yes. Abu Road mein milegi ki nahi? Will you get land in Abu Road or not? Milegi charo taraf, pahad ke charo taraf, bahut zameen milti hai. You will get land all around it. You get a lot of land all around the mountain. बहुत बगीचे सावक ही सावक होती है. There are many gardens. There is greenery and only greenery there. और वहां फिर ये छी छी झाड़, ये कचरे कचरे के जामुन के झाड़, ये फलाना झाड़, ये वहां नहीं होते हैं. There aren't any of such rubbish trees. These useless rose apple trees, this and that tree. है? ये बच्चे शुरुआत में भी साक्षात्कार किया है ना बच्चों ने, ओ मंडली में. Children had these visions in the beginning, in Om Mandali as well, didn't they? जाए जाए करके वो फल देखते हैं. They went and saw fruits there. बोलो. They used to tell me. इतना इतना संतरा. So many oranges. इतनी इतनी चीज बहुत मीठी. Such sweet fruits. तो वो बस पीते थे. So they just used to drink their juice. समझे ना? You did understand, didn't you? अभी पीते थे, ऐसा नहीं कोई सच सच पीते थे. Well, they used to imagine that they drink it. It isn't that they drank it in reality. वो तो सच सच पीते थे कि साक्षात्कार की बात है. Did they drink it in reality or is it about visions? जैसे सपने में कोई खाए पिए तो सच सच बात है, नहीं? If someone eats and drinks something in dreams, is it true? No. तो ये भी साक्षात्कार है कि हम जाते थे सूक्ष्म वतन में और वहां से फिर जाते थे वैकुंठ वतन में. So, this is something about visions. We went in the subtle world and then we went to the abode of Vaikunth from there. Usme jo bagiche ka tha, kya kehte hain mali? The one who looked after the garden there. What do you call him? The gardener. तो वो माली बैठ करके हमको पिलाता था. That gardener used to sit and make us drink it. अभी वो सब नहीं है. Now all that doesn't exist. पीते नहीं है परंतु वो समझते हैं जैसे कि हम पिए हैं. They don't drink it, but they think that they have drunk it. तो स्मृति में वो स्वाद आते हैं सब कुछ. So, all those tastes come to their mind. और था सभी साक्षात्कार. And all those were visions. तो आदि में साक्षात्कार हुआ है तो अंत में भी उन बच्चा बुद्धियों को साक्षात्कार होगा या नहीं होगा? So, when they had visions in the beginning, will those with a childlike intellect have visions in the end as well or not? और तुमको कौन सा साक्षात्कार होगा? And what visions will you have? तुमको तो बुद्धि का साक्षात्कार होगा. You will have the visions through the intellect. है? जो बड़े होते हैं वो बुद्धि में ज्यादा है, विशाल बुद्धि होती है ना. Those who are senior, they have a broad intellect, don't they?
तो वहाँ बुद्धि में आएगा कि वहाँ ऐसे ऐसे फल होते हैं जिनका हमको साक्षात्कार होता है। सो दिस विल कम इन देयर इंटेलेक्ट। देयर आर दीस काइंड्स ऑफ फ्रूट्स देयर, वी सी देम इन आवर विजन। उन बच्चों की बुद्धि में आएगा। इट विल कम इन द इंटेलेक्ट ऑफ दोज चिल्ड्रन। ऐसे ही जैसे वहां ऐसे ये ताज वाले रहेंगे सतयुग में, तो यहाँ साक्षात्कार होते हैं। दे हैव विजन्स ऑफ द पीपल देयर हु वेयर क्राउन्स इन द गोल्डन एज। तो वो भी सन्यास। सो दैट इज सन्यास, रिनन्सिएशन। और ये भी सन्यास। एंड दिस इज ऑल्सो सन्यास। क्या उस समय भी ओम मंडली में घर घाट छोड़ के आए ना, तो सन्यासी हुए ना? नहीं हुए? दे रिनाउंस देयर हाउस एंड फैमिली एंड केम इन ओम मंडली एट दैट टाइम, डिडन्ट दे? सो दे बिकेम सन्यासी, डिडन्ट दे? डिडन्ट दे बिकम दैट? उस समय गरगाट का सन्यास, संबंधियों का सन्यास, और है ये भी सन्यास, ये सारी दुनिया का पुराने का सन्यास। It was a sannyas of the house and family, the sannyas of relationships at that time, and this is also sannyas to renounce the entire old world. अब सन्यास कहो या त्याग कहो, बात एक ही है। Now call it sannyas or renunciation, it is one and the same. वो दुनिया में सन्यासी होते हैं, वो भी सन्यास करते हैं, त्याग करते हैं घर घाट का, है? संन्यास धर्म में जो कन्वर्ट होने वाले देवी देवता सनातन धर्म के हैं, जो अभी बच्चा बुद्धि ब्रह्मा कुमार हैं, वो भी घर घाट का त्याग करते हैं कि नहीं? Those worldly sannyasis also practice renunciation. They renounce their house and family. Now, those who are of the ancient deity religion, who convert to the sannyas religion, the Brahma Kumars with a childlike intellect, do even they renounce their house and family or not? नहीं करते, घर घाट का त्याग करते हैं और फिर क्या कहेंगे, ड्रामा के प्लान अनुसार है उनका ये हद का संन्यास। Don't they renounce it? They renounce their house and family, and then what will be said? Their limited renunciation is according to the drama plan. रहते तो पुरानी दुनिया में ही हैं और तुम बच्चों ने तो अभी बुद्धि से पुरानी दुनिया छोड़, जैसे कि बिचक बिचक बीच में संगम युग में बैठे हो। They live in the old world itself, and you children have left the old world through the intellect now, and it is as if you are sitting in the middle, in the confluence age. कभी बुद्धि पुरानी दुनिया में भी जाती है तो कभी नई दुनिया बैकुंठ में भी जाती है ना। Sometimes your intellect goes in the old world and sometimes it goes in the new world, Vaikunth as well, doesn't it? Yes. तो अभी ये है तुम्हारा ज्ञान। So now this is your knowledge. है? नहीं तो कहें कि सभी कलयुग में ही हैं। Otherwise, it will be said that everyone is in the Iron Age itself. अगर ज्ञान न हो तो क्या कहेंगे, सभी कहाँ हैं? If there isn't the knowledge, what will be said? Where is everyone? सतयुग में है आत्माएं, मन बुद्धि जिनके अंदर है, पावर है मन बुद्धि की, वो कहाँ है, वास्तव में कहा? कलयुग में ही है। अगर ज्ञान है जो एक ईश्वर का दिया हुआ है तो कहेंगे
कि भाई सतयुग में भी है तो कलयुग में भी है, दोनों के बीच में है, संगम में है। आर ऑल द सोल्स इन द गोल्डन एज? दोज़ हू हैव द माइंड एंड इंटेलेक्ट, द पावर ऑफ द माइंड एंड द इंटेलेक्ट, वेयर आर दे? वेयर आर दे इन रियलिटी? दे आर इन द आयरन एज इटसेल्फ। इफ दे हैव द नॉलेज गिवन बाय द वन गॉड, इट विल बी सेड that they are in the golden age as well as in the iron age. They are in the confluence of both, in the confluence age. तो ऐसे नहीं कहेंगे कि सिर्फ कलयुग में है या सिर्फ सतयुग में है, नहीं। So it won't be said that you are only in the iron age or The golden age. तुम तो बीच में हो। No, you are certainly in the middle. ओम शांति। ओम शांति।